हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका मेरे इस चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस टैबलेट के बारे में, जिसका नाम है कोल्ड टाइम टैबलेट। कोल्ड टाइम टैबलेट एंटी कोल्ड टैबलेट है जो कि बहुत फेमस है अपने गुणों के कारण। आइए बात करते हैं कोल्ड टाइम टैबलेट के यूजेस, कॉम्पोजिशन, प्राइस, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट की पूरी जानकारी। सबसे पहले बात करेंगे कोल्ड टाइम टैबलेट के बेनिफिट के बारे में। दोस्तों, बदलते मौसम की वजह से सर्दी, जुकाम, गले में खराश, गले में दर्द होना, नाक का बहना, चेस्ट में कंजक्शन जकड़न होना, छींके आना, शरीर में एलर्जी होना, बॉडी में फीवर होना, खांसी होना, इन सभी तरह की समस्याओं में आप लोग इस मेडिसिन कोल्ड टाइम टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह एक एंटी कोल्ड टैबलेट है जो कि बॉडी में होने वाले हर तरह के जुकाम, खांसी, जकड़न, इन सभी तरह की समस्याओं से आपको बहुत ही जल्दी रिलीफ दिलाती है। आइए बात करते हैं अब इसकी कंपनी के बारे में। तो लेबोरेट फार्मास्यूटिकल कंपनी का ये बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। अब हम बात करेंगे इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें पैरासीटामोल डला हुआ है, फिनाइलफिनामिन, हाइड्रोक्लोराइड, कैफीन, डिफाइनडिनामिन, हाइड्रोक्लोराइड, ये सारे कंपोनेंट डाले गए हैं। ये आपस में मिलकर बॉडी में होने वाले हर तरह के एलर्जी जैसे छींके, जुकाम, खांसी, इन सभी तरह की परेशानियों को बहुत ही जल्दी ख़त्म करता है और आपको बहुत ही जल्दी रिलीफ दिलाता है। आइए बात करते हैं अब इसके प्राइस के बारे में। तो 39 रुपीज़ और 50 पैसा, यानी कि 39 रुपये और 50 पैसे में आपको ये 10 टैबलेट कहीं से भी मिल जाएंगी। कहीं से भी आप इन्हें ख़रीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। आइए बात करते हैं दोस्तों अब इसके यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो कोल्ड टाइम टैबलेट का इस्तेमाल आप लोग दिन में 1 से 2 बार खाने के बाद पानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आप लोग इस मेडिसिन का बहुत ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं तो नोशिया, डायरिया, एसिडिटी, लीवर इन्फेक्शन, ये सारी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।